हेलो फ्रेंड्स, क्या आप जानते हैं डब्ल्यूएचओ ने भारतीय कंपनी की 4 कप सिरप को बैन किया है, जो कि गाम्बिया देश में कई बच्चों की जान जाने की वजह से इन कप सिरप को बैन किया गया है। इस दौरान सभी दवाओं के सैंपल में ज़रूरत से ज़्यादा डायफिलिन ग्लाइकॉल और इथिलीन ग्लाइकॉल का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा होने की वजह से रिपोर्ट के अनुसार इस बच्चों के जान जाने से इसका बहुत ही गहरा संबंध है, जो कि इसका कॉन्सेंट्रेशन उसमें ज़्यादा है। और वो जो बैन की गई 4 सिरप है उनका नाम है प्रोमिथाजीन कफ सिरप एंड कोल्ड सॉल्यूशन। देन दूसरा है कोफेक्सिमिलिन बेबी कप सिरप और तीसरा है मेकॉफ बेबी कप सिरप और चौथा है मैग्रिप एंड कोल्ड सिरप। सो इन्हीं 4 ही कप सिरप को बैन मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी का नाम है हरियाणा बेस्ड